हेलो गाइस, वीडियो पूरा देखना, बहुत जबरदस्त होने वाला लो, है। मेरे देखना फ्रेंड से भी मिलो। क्या होगा हाय। अभी। अरे उसको गर्लफ्रेंड गले से नहीं मिलना, मिलने इसको नहीं खांसी दे हो रहा, रही है। क्या गजब इसको बेइज्जती। अरे खांसी भाई, रात को मैंने लाल वाली दवाई पी है, अब मैं ठीक हूँ। अबे साला। अभी देखो खांसी देखो अबे छोड़ जैसे दे वो भाग यार। रहा है, लड़की के लिए तो इधर उधर अरे भाई छोड़ दे यार, बड़ी मुश्किल से पटाई है। ये तो पछता रहा है। लड़की ने वो भी देख लिया, उसके साथ में लड़की के हाथ से गिर गया, बहुत बुरा होगा।